आज बरेली में दिनांक 6.1.2021 को आम आवाज संस्था के पदाधिकारी सैयद तबरेज अली नेतृत्व में आम आवाज ऑर्गेनाइजेशन के कुछ कार्यकर्ता मोहसिन अख्तर व नदीम बाबू और अजीम द्वारा गरीबों को कंबल व जैकेट वितरण की गई। तबरेज अली का कहना है कि ये मुहिम आम आवाज की तरफ से गरीबों के लिए चलाई गई है, जिसे हम 25 जनवरी तक चलाएंगे और जरूरतमंदों को कपड़े व कंबल का वितरण किया आएंगे। क्राइम रिपोर्टर सुधांशु पांडे के साथ सुहेल अहमद सिद्दीकी की एक रिपोर्ट।